हेलो गाइस। आज हम पढ़ने जा रहे हैं रश्मि रति का तृतीय सर्ग। देखिए, ये जो तृतीय सर्ग है ये आशुतोष राणा जी ने भी अपने यूट्यूब चैनल पर प्रस्तुत किया है। और ये जो है, जो राम दिनकर हैं उनके द्वारा लिखी गई है। इसके इसका जो है ये रश्मि रति का तृतीय सर्ग है। इसमें भाग भाई भाग बटे हुए, पर हम भावों को छोड़कर इसका पूरा तृतीय सर्ग पढ़ेंगे आज, जिसमें 5 भाग हैं। आइए उनको शुरुआत करते हैं। हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में कनक सदस्तप कर, वीरत्व लिए कुछ और प्रखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए, कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। शूरमा नहीं विचलित होता, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। मुख से ना कभी उफ कहते हैं, संकट का चरण न कहते हैं। जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत रहते हैं। चूल्हों का मूल नसाने को, बड़ खुद विपत्ति पर छाने को है। कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके, वे नर के मग में खम ठोक ठेलता है। जब नर पर्वत के जाते पांव उखर, मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर है, छिपे मानव के भीतर मेहंदी जैसे, मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वह पाता है। पीसा जाता जब यीशु दंड, झरती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रवार, बनती ललनाओं का शंखार। जब फूल पिरोए जाते हैं, हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नवधर्म प्रेरणिता कौन हुआ, जिसने ना कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं। मन को मरोड़ते हैं, पल पल तन को झंझोड़ते हैं। पल पल सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हमें जगा कर ही। वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रन एक नहीं, वर्षा अनंत तप अखंड। पौरुष के हैं साधन प्रचंड, वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में शाल न मिलते हैं। कंकड़ियां जिनकी सहज सुगर छाया देता, केवल अंबर विपदाएं दूध पिलाती हैं। लोरी लोरी आंधियां सुनाती हैं, जो लाशा गृह में जलते हैं, वही शूरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छाजा, मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे तू, तन को पत्थर बन जाने दे तू। स्वयं तेज बेकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है। वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा, विघ्नों को चुम चुम से धूप घाम पानी पत्थर। पांडव आए कुछ और निकल, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको समाप्त पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडवों का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम। रखो अपनी धरती तमाम, हम वहीं खुशी से खाएंगे, परिजन पर सीना उठाएंगे। दुर्योधन वे भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका। उल्टे हरि को भारने चला, जो था असाध्य साधने चला। जन नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण ओंकार किया, अपना सुख विस्तार किया। टगमग दिक्कत डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे। हाँ हाँ दुर्योधन भांद मुझे, यह देख गगन मुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है। मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय है संसार सकल। अमृत फूलता है मुझ में, संगार झूलता है मुझ में। उदयाचल मेरा दीप्त बाल, भूमंडल वक्ष स्थल विशाल। उदयाचल मेरा दीप्तमाल, भूमंडल व स्थल विशाल।
कुछ परिंदी बंद को घेरे हैं, मैनाक मेरू पग मेरे हैं, दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकल सब है मेरे, मुक्ति अंदर दृग हो तो दृश्यकांड दिख, मुझ में सारा ब्रह्मांड दिख, चर अचर जीव जग अक्षर अक्षर, नश्वर मनुष्य सूर्य जाति अमर, शतकोटि सूर्य शतकोटि चंद्र शतकोटि सहित सर सिंधु मंद, षटकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, षटकोटि विष्णु जलपति गणेश, षटकोटि रुद्र षटकोटि काल, षटकोटि दंडल लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साथ इन्हें, हाहा दुर्योधन भांत इन्हें, भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रण, मतकों से पटी हुई वो है, पहचान कहाँ इसमें तू है, अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा सर्व विकराल देख, सब जन्म मुझी से पाते हैं फिर लौट मुझी में आते हैं, जीवा से कड़कती ज्वाल सघन सांसों में पाता जन्म पवन, पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर, मैं जबी मूनता हूँ लोचन छा जाता चारों ओर मरण, बांधने मुझे तू आया है, जंजीर भरी क्या लाया है, यदि मुझे बांधना चाहे मन तो पहले बांध अनंत गगन, सोने को साध न सकता है वह मुझे बांध कर सकता है, हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जया की मरण होगा, टकराएंगे नक्षत्र निखर, बरसेगी भू पर वही प्रखर, फन शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा, भाई पर भाई टूटेंगे, विष बाण बूंद से छूटेंगे, वाय श्रृंगार सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे, आखिर तो भूषाई होगा, हिंसा का परदाई होगा, थी सभा सब सन्न सब लोग डरे, चुप थे या बेहोश पड़े, केवल दो नर न आगाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे, कर झुक खड़े प्रमुदित निर्भय दोनों पुकारते थे जय जय, भगवान सभा को छोड़ चले करके रण गर्जन घोर चले, सामने घर सकुचा करके रण गंजोर गर्जन घोर चले, सामने कन सकुचाया सा आ मिला, चकित बरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धरकर ले चढ़े उसे अपने रथ पर, रथ चला परस्पर बात चली, शमधम की टेढ़ी घात चली, शीतल हो हरि ने कहा, हाय अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धुन धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मत वाला है कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल है, वीर तुम्ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मती गई मूड की मरी है, दुर्योधन को भूनूं कैसे इस रण को अवरोधूं कैसे, सोचो क्या दृश्य कट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर शोणित की तप तप धार, भीतर विद्वाओं की पुकार, निरशन विष्णन बिलाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब रहा बंद मेरे जाने, एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं चल सकती है, सम्रागिन अभी टल सकती है, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तो एकमात्र उसका जीवन,
तेरे बल की है आस उसे, तुझे जैका विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। चिंता में हूँ मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओर धरूं, सब राह बंद मेरे जाने। हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं चल सकती है, सम्रागिन अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एक मात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अटगनीय घटना कराल तू, प्रताप कुछ का प्रथम लाल, बंसुत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है, शर चाप अठाए आठ प्रहार, पांडव से लड़ने हो तत्पर, माँ का स्नेह पाया ना कभी, सामने सत्य आया ना कभी, किस्मत का फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बूंद मानता है पर को, कहता शत्रु सहोदर को, पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी तेरे हैं, जहाँ पांच भ्राता तेरे, बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद बनाएंगे, कुंती का तू ही तन्य चेष्ट, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समोत उतारेंगे सब मिलकर, पांव पखारेंगे पद टाण भीम पहनाएगा, धर्मा चीप चवन डुलाए पैरे पर पात प्रवर होंगे, सहदेव नुकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी, आह क्या दृश्य सुबह होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि का जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी, रण अनायास रुक जाएगा, कुरु राज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुख में होंगे, कोई ना कहीं दुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे, कुरु राज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य संपन्न करता हूँ, यश मुकुट मन सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को ते तज रण रोक सके, भूखा हर भाभी सुख सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी ये माया है जो कुछ आपने बताया है, दिन मणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ, ग्लानिन वास्तव था, मैं ध्यान जन्म का धरता हूँ, उनमें ये सोच करता हूँ, कैसे होगी वह माँ कराल, मेरे तन से तो शिशु को निकाल, धराऊं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है, सो सेवती मांस दस्तक जिसको पत पालती उदर में जस रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर की रुधिर पिघलाती है, आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं, हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ भी कहिए, सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह कहीं नारी कुल पाली थी, सर्पिना परम विकराली थी, सुत के समाज में भड़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा कर के मेरा कुल वंश छिपा कर के, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया, माँ का पै भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने, वह तो यशस्वी बनी रही सबकी, वो मुझ पर तनी रही, कन्या वही रही अपरिणीता,
जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत से दीनहीन राजाओं के सम्मुख मलिन जब रोज अनादर पाता था। क्या शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी को कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था। अपमान अरल में चलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा। माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुधि ले न सकी। छाया अंचल की दे न सकी। पाँच तन्ने फूली फूली दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरवों में चुर रही, मुझे पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि जब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या पात्र पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गवाने पर, यह महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ है कि वह डर जाएगा, कुंती को काट ना खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। ये अभिनंदन नूतन क्या है केशव, ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय किंचित न इसने दर्शाता था। विष व्यंग सदा बरसाता था। उसमें सुअक लगा कर के, अंचल के तले छिपा कर के, चुंबन से कौन सुनके भरकर ताड़ना ताप लेती थी। हर राधा को छोड़ बसूं जिसको, जननी है वे वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में मैं था पड़ा हुआ, किसका स्नेह पड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे मही मावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मैं, मन आ गया अचानक दुर्योधन। ना निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते हैं जिस असल जीवन देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं बिन माता से है बढ़कर सौदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या ना किया उसने। मुझको नव जन्म दिया उसने, है ऋणी कर्ण का रोम रोम। जानते सत्य ये सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी होऊंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साध सदा खेल खाया, सौभाग्य सुयश उसे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तेज उसे भाग यदि जाऊंगा। कायर कीर्तन घन कहलाऊंगा, कुंती का मैं भी एक तन्ने। जिसको होगा इसका प्रत्यय संसार अब धिक्कारेगा, मन में वही विचार रहेगा। फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, ये कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही ना सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं ना झुकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान, तेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहूंगा किसको, यह क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आ रहे कुंती के मुख पे, कृपाचार्य सुन वही लज्जित होते।
हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चले। ये बीच नदी की धारा है, सुस्ता न कुल किनारा है। लौटना नहीं सुकार मुझे, धर्म राज का ज्येष्ठ बनूं। भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं, कुल की पोशाक पहनकर के सिर उठा चलूं। कुछ तन करके इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव ये यश यश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। आप न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसी भी कुछ नर होते हैं, कुल को खा जाते। कुल को खाते हैं विक्रमी पुरुष, लेकिन सिर पर चलता न छत्र। पुरखों का दर अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे लाला ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाता है। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचरूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बहा गही मैंने, जिस तरु की छाया जहाँ गही मैंने, उस पर न वार चलने दूंगा, जैसे कुठार चलने दूंगा। नतीजे नतीजे जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोड़ सकता है धन धरती की। तो यह है कि है क्या बिसात आ जाए, अगर बैकुंठ हाथ उसको भी न्यौछावर कर दूं। गुरु पति के चरणों में धर दूं सिर, लिए एक सदम सफर चलता हूँ उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं भड़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज या पाएगा, कुरु रज ताज लड़ना भर मेरा कम रहा। दुर्योधन का संग्राम रहा, मुझको ना कहीं कुछ पाना है, केवल रण मात्र चुकाना है। कुरु राज्य चाहता है, मैं कब कहूँ साम्राज्य चाहता है, मैं कब कहूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धन राशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुज बल से कर संसार विजय, अनगति समृद्धियों में संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा भी चुना सकी मन को। वैभव विलास की चाही नहीं, अपने में कोई परवाह नहीं। चलता बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव पाता, क्या नर प्राप्त विभव। चिंता प्रभुत्व अतल्य भास, कुछ चाकचिक्य कुछ पल विलास। पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझ में मनुष्य जो होते हैं, कंचन का बार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान हृदय का देते हैं। प्रसादों को ओ कनका कर होते, कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। रहता वही पहाड़ों में, शैलों की फटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज
तपशीन सत्ता कीर्ति किरीट मनियम आसन करते मनुष्य का तेज हरण नर विभव हेतु लालसता है पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल नर भले बने समुद्र कोमल पर अमृत कलेश का पिए बिना आताप अदंड में जिए बिना वह पुरुष नहीं कहला सकता। विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते हैं जो झंझावतों में पीते सो वारी प्राप्तों में सारा आकाश अयन जिनका विस्तर भुजंग भोजन जिनका वे भी फनबाग छुड़ाते हैं धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्णा में पक्षीराज सिर पर ना चाहिए मुझे ताज दुर्योधन पर है विपद घोर सकता न किसी विधि से उसे छोड़ रण खेत पाटन है तुझको अहि पास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है सामने प्रलय गहराता है रह रहकर भुजा फड़कती है बिजली से नसें कड़कती हैं। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं जेतों की समरे से मैं डूब करूं अब देर नहीं कीजय केशव अब शेर नहीं कीजय केशव धनु की ढोली तन जाने दे संग्राम तुरंत ढन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा संसार ज्योति कुछ पाएगा। हाँ एक विनय है मधुसूदन मेरी यह जन कथा गोपन मत कभी युधिष्ठिर से कहिए जैसे हो इसे छिपा रहिए वह इसे जान यदि पाएंगे सिंहासन को ठुकराएंगे साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे सारी संपत्ति मुझे देंगे मैं भी ना उसे रख पाऊंगा दुर्योधन को दे जाऊंगा पांडव वंचित रह जाएंगे दुख से ना छूट वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रमाण आर्य हो सिद्ध कमर के शीघ्र कार्य रण में ही अब दर्शन होंगे सार से चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में वेरे भूतल में दिव्य प्रकाश भरे रथ से हृदय उतार आया हरि के मन में विस्म छाया बोले कि वीर शत बार धन्य तुझसा न मित्र कोई अन्य तू कुरुपति का ही नहीं प्राण नरता का है भूषण महान। जीवन का अभियान दान बल से अजस चलता है उतनी बढ़ती ज्योति इसने जितना अनलप जलता है और दान में रोकर या हंसकर हम जो देते हैं अहंकार वश उसे सवत्व का त्याग मान लेते हैं। यह न सवत्व का त्याग दान तो जीवन की झरना है रखना उसको रोक मृत्यु के पहले ही मरना है। किस पर करते कृपा वृक्ष यदि अपना फल देते हैं गिरने से उसको संभाल क्यों रोक नहीं लेते हैं। ऋतु के बाद फलों का रुकना डालों का सड़ना है मोह दिखाना दे वस्तु पर आत्मघात करना है देते तरु इसलिए कि मत रेशों की कीट समाये रहे डालियां स्वस्थ और फिर नए नए फल आए। सरिता देती वारी की पाकर उसे सुपुरित घन को बरसे मेघ भरे फिर सरिता उदित नया जीवन हो। आत्मदान के साथ जग जीवन का रेझू नाता है जो देता जितना बदले में उतना ही पता है दिखलाना कार्पण्य आप अपने धोखा खाना है रखना दान अपूर्ण रीति निज का ही रह जाना है। व्रत का अंतिम मोल चुकाते हुए न जो रोते हैं पूर्ण काम जीवन में एकाकर वही होते हैं जो नर आत्मदान में अपनी जीवन घट भरता है वही मृत्यु के मुख में भी पकड़ कर न कभी मरता है। जहाँ कहीं है ज्योति जगत में जहाँ कहीं उजियाला है वहाँ खड़ा कोई अंतिम मोल चुकाने वाला। व्रत का अंतिम मोल राम ने दिया त्याग सीता को जीवन के संगनी प्राण की मणि सुपुनीता को दिया
अस्थि देकर ददीची ने शिवी अंग कुतर कुतरकर हरिश्चंद्र ने कफन मांगते हुए सत्य पर अड़कर ईशा ने संसार हेतु शूली पर प्राण गवाकर अंतिम मूल्य दिया। गांधी ने 3 गोलियां खाकर सुन अंतिम लल लाकर बोल मांगते हुए जीवन की सरमद ने हंसकर उतार दी त्वचा समुचने तन की। हंसकर लिया मरण होठों ओठों पर जीवन का व्रत पाला। अमर हुआ सुकरात जगत के पीकर विष की प्याला। मारकर भी मंसूर नियत नेति की से पाया ना ठिठोले। उत्तर मैं 100 बार चीखकर बोटी बोटी बोली। दान जगत का प्रकट धर्म है। मनुष्य व्यर्थ डरता है। एक रोज तो स्वयं सब कुछ देना पड़ता है। बसते वही समय पर जो शस्त्र दान करते हैं। ऋतु का ज्ञान नहीं जिनको वह देखकर भी मरते हैं। वीर कर्ण विक्रमी दान का अति अमोघ व्रतधारी पाल रहा था बहुत काल से एक पुण्य प्रण भारी। रवि पूजन के समय सामने यो जो याचक आता था मुंह मांगा वह दान करने से अनायास पाता था। पैर रही थी मुक्त चतुर्दिक यश की विमल पा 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 पताका। कर्ण नाम पड़ गया दान की अतुलनीय महिमा का श्रद्धा सहित नमन करते। सुन नाम देश के ज्ञानी अपना भाग्य समझ बेचते थे उसे भाग्य रहित प्राणी। तब कहते एक बार हटकर प्रत्यक्ष समर से किया नियति ने वार कर्ण पर छिपकर पुण्य व्यवहार से। व्रत का निष्कर्ष दान था अब की चढ़ी न निष्कर काया। कठिन मूल्य मांगने सामने भाग के दे दर आया। एक दिवस जब छोड़ रहे थे दिन मनी मध्य गगन को कर्ण जावे थीर खड़ाता मुद्रित किए नयन को। कटी तक डूब हुआ सलील में किसी धन्य में रथ सा आमुद्दी में आकट निमजित कनक खचित पर्वत सा। हंसती थी रश्मि रजस से भरकर वारी विमल को हो उठती थी स्वयं स्वर्ण चू कवच और कुंडल को। किरण सुधा पी स्वयं मोद में भरकर दमक रहा था। कदली में चिकने पातों पर पारद चमक रहा था। विहग लता विरुद्ध मट पर चेक रहे थे। धूप दीप कपूर फूल सब मिलकर महक रहे थे। पूरी कर पूजा उपासना ध्यान करने खोला इतने में ऊपर तट पर पात नहीं कुछ डोला। कहा करने कौन उधर है बंधु सामने जाओ। मैं प्रस्तुत हो चुका स्वस्थ हो निज आदेश सुनाओ। अपनी पीड़ा कहो कर्ण सबका विनीत अनुचर है। ये विपिन का सखा तुम्हारी सेवा में तत्पर है। मांगो मांगो दान अन्न या वसंत धाम दाम या धन दूं। अपना छोटा राज्य या के यही क्षणिक शुद्ध जीवन दूं। मेघ भले लौटे उदास हो किसी रोज सागर से। याचक फिर सकते निराश पर नहीं कर्ण के घर से। पर का दुख हरण करने में ही अपना सुख माना। भाग्यहीन मैंने जीवन में और स्वाद क्या जाना। आओ उड़न बनूं तुमको भी न्यास तुम्हारा देकर। उपकृत करो मुझे अपनी चिंता संचित निधि मुझसे लेकर। अरे
कौन है भिक्षु यहाँ पर और कौन दाता है? अपना ही अधिकार मनुष्य नाना विधि से पाता है। कर प्यास कर पसार कर जब भी तुम मुझसे कुछ लेते हो, तृप्त भाव से फिर मुझे क्या चीज नहीं देते हो। दीनों का संतोष बाकी हीनों की गद गद वाणी, नयन कोर में बरा लबालब कृतज्ञता का पानी। हो जाना फिर हरा युगों से मुरझाए अधरों का, पाना आशीर्वचन प्रेम विश्वास अनेक नरों का। इससे बढ़कर और प्राप्ति क्या जिस पर गर्व करूं मैं। पर कुछ पर को जीवन मिले अगर तो हंसकर क्यों ना मरूं मैं। मोल तोल कुछ नहीं मांग लो जो कुछ तुम्हें सुहाए। मुंह मांगा ही दान सभी को हम हैं देते आए। गिरा गहन सुनी चकित और मन ही मन कुछ भरमाया। लता ओट से एक विप्र सामने कण के आया, कहा कि जय हो हमने भी है सुनी सुकृता कहानी। नहीं आज कोई त्रिलोक में कहीं आप सदाने नहीं फिराते एक बार जो कुछ मुझसे कहते हैं। प्रण पालन के लिए आप बहु भांति कष्ट सहते हैं, आश्वासन से अभित हो सुख विपिन पाता है। कर्ण वचन सर्वत्र कार्यवाचक माना जाता है। लोग दिव्य शत शत प्रमाण प्रमाण निष्ठा को बदलाते हैं। शिव ददाची कैलाश कोटि में आप गिने जाते हैं। सबका है विश्वास मृत्यु से आप न डर सकते हैं, हंसकर प्रण के लिए प्राण निछावर कर सकते हैं। ऐसा है तो मनुष्य लोक निश्चय आदर पाएगा। स्वर्ग किसी का दिन भीख मांगने मिट्टी पर आएगा, किंतु भाग्य है बाली मगन कूप में जितना जल लेता है उससे अधिक भारी सागर भी उसे नहीं देता है। अतः व्यर्थ है दुख बड़ों का को बड़ी वास्तु की आशा। किस्मत भी चाहिए नहीं केवल ऊंची अभिलाषा। कहा करने वृथा भाग्य से आप डरे जाते हैं, जो है सम्मुख खड़ा उसे पहचान नहीं पाते हैं। विधि ने क्या था लिखा भाग्य में खूब जानता हूँ मैं। बाहों को पर कहीं भाग्य से बलीना मानता हूँ मैं। महाराज उद्यम से विधि का अंक उलट जाता है, किस्मत का पाशा पौरुष से हार पलट जाता है, और उच्च अभिलाषाएं तो मुझ पर मात्र का बल है। जगह जगह कर हमें वहीं तो रखती निज चंचल है। आगे जिसकी नजर नहीं वह भला कहाँ जाएगा। अधिक नहीं चाहता पुरुष वह कितना धन पाएगा। अच्छा अब उपचार छोड़ बोले क्या लेंगे आप। सत्य मानिए जो मांगेंगे आप वही हम देंगे। मही डोलती और डोलता नभ से नभ में देव निलय भी कभी कभी डोलता समर में किंचित वीर हृदय भी। डोल मूल और अचल पर्वत का डोर डोले ध्रुव तारा, सब डोल पर नहीं डोल सकता। वचन हमारा बलि भांति कस कर दाता को बोला, बीच भिखारी धन्य धन्य राधे दान के अति अमोघ वरधारी। ऐसा है आद्रे तभी तो कहता हर याचक है। महाराज का वचन सदा सर्वत्र क्रियावाचक है। मैं सब कुछ पा गया प्राप्त कर वचन आपके मुख से। अब तो मैं कुछ लिए बिना भी जा सकता हूँ सुख से, क्योंकि मांगना है जो कुछ उसका कह कहते डरता हूँ, और साथ ही एक दुविधा का भी अनुभव करता हूँ। कहीं आप दे सके नहीं जो कुछ मैं धन मांगूंगा। मैं तो भला किसी विधि अपनी अभिलाषा त्यागूंगा।
किंतु आपकी कीर्ति चांदनी फीकी हो जाएगी। निकलंक विदु कहाँ से दूसरा फिर विदु पाए कि है सुकर्म क्या संकट में डालना मनस्वी नर को प्रण से डीगा आप दूंगा क्या उत्तर जग भर को सब कोसेंगे कि मैंने पुण्य नहीं मही का लूटा मेरे ही कारण अभग प्रण महाराज का टूटा। अतः विदा दें मुझे खुशी से मैं वापिस जाता हूँ। बोल उठा राधे मैं आपको अद्भुत पाता हूँ। सुर है कि यक्ष है अथवा हरि का माया चर है समझ नहीं पाता कि आप नर हैं या योनि इतर हैं। एक दीवार जब छोड़ रहे थे दिन मणि मध्य गगन को कर्ण वह लता मृदु वितान में तट पर चहक रहे थे धूप दीप कपूर। इसे बढ़कर और प्राप्ति क्या जिस पर गर्व करूं मैं पर को जीवन मिले अगर तो हंसकर क्यों ना मरूं मैं। मोल तोल कुछ नहीं मांग लो जो कुछ तुम्हें सुहाए मुंह मांगा है दान सभी सभी को हम देते आए गिरा कुहन सुन कंचकित और मन ही मन कुछ भरमाए। लता लौट से एक विप्र सामने कर्ण की आया कहा कि जय हो हमने भी है सुनी सुकृता कहानी नहीं आज कोई त्रिलोक में कहीं आपसे दानी नहीं फिराते एक बार जो कुछ मुख से कहते हैं प्रण पालन के लिए आप बहु बातें कष्ट सहते हैं आश्वासन से ही अवित को सुख विपिन पाता है कर्ण वचन सर्वत्र कार्य वचन कार्यवाचक माना जाता है। लोक दिव्य शत शत प्रमाण को प्रमाण निष्ठा को बतलाती हैं। शिविर दीक्षित प्रहलाद कोटि में आप गिने जाते हैं। सबका है विश्वास मृत्यु से आप न डर सकते हैं हंसकर प्रण के लिए प्राण न्यौछावर कर सकते हैं ऐसा है तो मनुष्य लोग निश्चय आप आदर पाएंगे सर स्वर्ग किसी दिन के दिन भीख मांगने की माटी पर आएगा किंतु भाग्य है भली कौन किसके कितना पाता है ये लेख नर के ललाट में ही दिख जाता है। शुद्र पात्र हो मग्न कूप में जितना जल लेता है उससे अधिक वारी सागर भी उसे नहीं देता है। अतः व्यर्थ है देख बड़ों का बड़ी वास्तु की आशा किस्मत भी चाहिए नहीं केवल ऊंची अभिलाषा। कहा करने व्रता भाग्य से आप डरे डरे जाते हैं जो है सम्मुख खड़ा उसे पहचान नहीं पाते हैं। विधि ने क्या था लिखा भाग्य में खूब जानता हूँ मैं बाहों के ऊपर कहीं भाग्य से बलि मानता हूँ मैं महाराज उद्यम से विधि का अंक उलट जाता है किस्मत का पाशा पौरुष से हार पलट जाता है और उच्च अभिलाषाएं तो मनुष्य मात्र एक का बल है जगह जगह कर वही तो रखती निज चंचल है जो आगे किस उस आगे जिसकी नजर नहीं वह भला कहाँ जाएगा अधिक नहीं चाहता पुरुष में कितना धन पाएगा। अच्छा अब उपचार छोड़ बोलिए आप क्या लेंगे सत्य मानिए जो मांगे आप वही हम देंगे मही डोलता और डोलता नभ में देव मिलने भी कभी कभी डोलता समर में किंचित वीर हृदय भी डोले मूल अचल पर्वत का यह डोले ध्रुव तारा सब डोलों पर नहीं डोल सकता है वचन हमारा। भली बाती कसकर दाता को बोला नीच भिखारी धन्य धन्य राधे दान के अति अमोघ व्रतवाधारी। ऐसा है औदार्य तभी तो कहता हर याचक है महाराज का वचन सदा सर्वत्र
क्रियावाचक है। मैं सब कुछ पा गया प्राप्त कर वचन आपके मुख में। अब तो मैं कुछ लिए बिना ही जा सकता हूँ सुख से, क्योंकि मांगना है जो कुछ उसको कहते डरता हूँ मैं और साथ ही एक दुविधा का भी अनुभव करता हूँ। कहीं आप दे सके नहीं जो कुछ मैं धन मांगूंगा, तो भला किसी की विधि अभिलाषा त्यागूंगा, किंतु आप कीर्ति छानी फीकी हो जाएगी। निष्कलंश विदु कहाँ दूसरा फिर वसुधा पाएगी। है सुकर्म क्या संकट में डालनी मन सभी नरको प्राण से डीगा आपको दूंगा क्या उत्तर जग भर को। सब कोसेंगे मुझे कि मैंने पुण्य मही का लूटा, मेरे ही कारण अभंग प्रण महाराज का टूटा। अतः विदा दे मुझे खुशी से मैं वापस जाता हूँ। बोल उठा राधे मैं आपको मैं अद्भुत पाता हूँ। सुर है या कि यक्ष है अथवा हरि के मायाचार, समझ नहीं पाता कि आप नर हैं या योनि इतर है। बाला कौन सी वस्तु आप मुझ नश्वर से मांगेंगे, जिसे नहीं पाकर निराश हो अभिलाषा त्यागे। गो धरती धन धाम वस्तु जितनी चाहे दिलवा दूं, इच्छा हो तो शीश काट कर पद यही चढ़ा दूं। या यदि साथ लिया चाहे तो जीवित सदे मुझको ही तो भी वचन तोड़कर दूंगा नहीं विप्र का दोही। चलिए साथ चलूंगा मैं साकल्य आपका ढोते, सारी आयु बिता लूंगा आपके चरणों को धोते धोते। वचन मांगकर नहीं मांगना दान बड़ा अद्भुत है, कौन वस्तु है जिसने न दे सकता राधा का सुख है। विप्र देव मांगिए छोड़ संकोच वस्तु मन चाही, मरु आश्रय किस मृत्यु करूं यदि एक बार भी नाही। सहम गया शपथ कर्ण की हृदय विप्र को डोला, नयन झुकाए हुए भिक्षु साहस समेट कर बोला। धन की लेकर भीख नहीं मैं घर भरने आया हूँ, और न ही नृप को अपना सेवक करने आया हूँ। यह कुछ मुझको नहीं चाहिए, देव धर्म को बल दे। देना हो तो मुझे कृपा कर कवच और कुंडल दे। कवच और कुंडल विचित्र छू गई कर्ण के तन को, पर छाया सोच रहस्य कहा उसने गंभीर कर मन को समझा। तो यह और न कोई आप स्वयं सुरपति है, देने को आए प्रसन्न हो तब को नई प्रगति है। धन्य हमारा श्रेष्ठ आपको खींच नहीं पर लाया, स्वर्ग भीख मांगने आज सच ही मिट्टी पर आया। क्षमा कीजिए ये रहस्य को तुरंत न जान सका मैं, चपकर आए आप नहीं इसे पहचान सका मैं। दीन विप्र ही समझ कहा धन धाम धारा लेने को, था क्या मेरे पास अन्यथा सुरपति को देने को। केवल गंध जिसे प्रिय उनको स्थूल मनुष्य क्या देगा, और व्योमवासी मिट्टी से दान भला क्या लेगा। फिर भी देवराज भिक्षुक बनकर यदि हाथ पसारे जो भी हो, इस सुयोग को हम क्या अशुभ विचरे। अतः आपने जो मांगा है दान वही मैं दूंगा। शिव दरिची की पंक्ति छोड़कर जग में अयश न लूंगा, पर कहता हूँ मुझे बना निस्त्राण छोड़ते हैं क्यों। कुंडल लेकर के प्राण छोड़ते हैं क्यों, यह शायद इसलिए कि अर्जुन जी अब सुख लूटे व्यर्थ न उसे उसके शर अमुक मुझे टकराते टूटे। उधर करे बहुभांति पार्थ की स्वयं कृष्ण रखवाली, और इधर मैं लड़ूं लिए ये दे कवच से खाली। तनिक सोचिए वीरों का यह योग समझ क्या होगा, इस प्रकार से मुझे मार कर पार्थ अमर क्या होगा। एक बाजक का पंख तोड़कर करना अभय अपर को, सूर को शोभे भले नेति यही नहीं शोभती नर को।
यह तो निहत शरब पर चढ़क आखेटक पद पाना है। जहर पिला मृगपति को उसे उस पौरुष दिखलाना है। यह तो साफ समर से होकर बीत विमुख है। जय निश्चित हो जाए तभी रिपु के सम्मुख होना है। देवराज हम जिसे जीत सकते हैं, न बाहु के बल से। क्या है उचित उसे मार हम न्याय छोड़ छल से। हार जीत क्या चीज वीरता की पहचान समर है। सच्चाई पर कभी हार कभी न हारती नर है। जीत सकेगा मुझे नहीं वह और किसी विधि रण में। कर्ण विजय की आशा तड़प कर रह जाएगा मन में। जीते जूझ समर वीरों ने सदा बाहु के बल से। मुझे छोड़ रक्षित जन्मा था कौन कवच कुंडल में। मैं ही अपवाद आज वही मैं विभेद हरता हूँ। कवच छोड़ अपना शरीर सबके सम्मान करता हूँ। अच्छा किया कि आप मुझे समतल पर लेने आए। हर तनुत्र देवीय मनुष्य सामान्य बनाने आए। अब न कहेगा जगत करण की ओर ईश्वरी भी बल था। जीता वह इसलिए कि उसके पास कवच कुंडल था। महाराज किस्मत न मेरी की न कौन अवहेला। किस आपत्ति गर्त में उसने मुझको नहीं ढकेला। जन्मा जाने कहाँ पला पर दलित सुत के कुल में। परिभव सहता रहा विफल प्रोत्साहन हित व्याकुल में। द्रोणदेव से हो निराश वन में रघुपति धाया। बड़ी भक्ति की पर बदले में श्राप भयानक पाया। और दान जिसके कारण ही हुआ ख्यात में जाग में। आया है बन विघ्न सामने आज विजय के मग में। ब्रह्मा की हित उचित मुझे क्या इस प्रकार चलना था। हवन डालते हुए यज्ञ में मुझको ही चलना था। सबको मिली स्नेह की छाया नई नई सुविधाएं। नियति भेजती रही सदा पद पर मेरे हित विपदाएं। मन ही मन सोचता रहा हूँ यह रहस्य भी क्या है। खोज खोज घेरती मुझी को जाने क्यों विपदा है। और कहे यदि पूर्व जन्म के पापों का ये फल तो फिर विधि ने मुझे क्यों कवच और कुंडल है। समझ नहीं पड़ती वृंची की बड़ी जटिल है माया। सब कुछ पाकर भी मैंने ये भाग्य दोष क्यों पाया। जिससे मिलता नहीं सिद्ध फल मुझे किसी भी व्रत का। उल्टा हो जाता प्रभाव मुझ पर अधर्म सुगत का। गंगा में ले जन्म वाली गंगा का पी न सका मैं। किए सदा सत्कर्म छोड़ चिंता पर जी न सका मैं। जाने क्या मेरी रचना में था उद्देश्य प्रकृति का। मुझे बना आगाज शूरता का करुणा का धरती का। देवोपम गुना सभी ध्यान कर जाने क्या करने को दिया बेजबू। पर केवल बाधाओं से लड़ने को। फिर कहता हूँ नहीं व्यर्थ रोदे राधे यहाँ आया है। एक नया संदेश विश्व को हित में भी वह लाया है। शायद उसे भी नया पाठ्य मनुष्यों को सिखलाना है। जीवन जय के लिए कुछ कर्तव्य दिखलाना है। वह कर्तव्य है कि शूर जो चाहे कर सकता है। नियति बाल पर पुरुष भाव निज बल से कर सकता है। वह कर्तव्य यह है कि शक्ति बसती न वंश में बसती है। वह सदा वीर पुरुष के वक्ष रसुल में। वह कर्तव्य है यह कि विश्व की चाहे रिपु हो जाए। दगा धर्म दे और पुण्य चाहे ज्वाला बसाए। पर मनुष्य तब भी न कभी सत्य पथ पर चल सकता है। बल से अदंड को ढकेल वह आगे चल सकता है। वह कर्तव्य यह है कि युद्ध में मारो और मेरा तुम पर कुपंथ
मैं कभी जीत के लिए ना पाँव धरो तुम। वह कर्तव्य है ये कि सत्य पथ पर चाहे कट जाओ, विजय तिलक के लिए करो, कालिक पर ना लगाओ। देवराज चल सदा सर्वात कुछ भी ना साथ लाया हूँ, मैं केवल आदर्श एक उनका बनने हूँ, जिन्हें नहीं अवलंब दूसरा छोड़, बाहु के बल को धर्म छोड़, बसते न कभी जो किसी लोभ से छल को। मैं उनका आदर्श जिन्हें कुल का गौरव ताड़ेगा, नीच वंश जन्मा कहकर जिनको जगह धिक्कारेगा, या जो समाज को विषम वही में चारों ओर चलेंगे, पग पग पर झेलते हुए बाधा ने सिम चलेंगे। मैं उनका आदर्श कहीं जो व्यथा न भूल सकेंगे, पूछेगा जग किंतु पिता का नाम न भूल सकेंगे, जिनका निखिल वश में कोई कहीं न अपना होगा, मन के लिए उमंग जिन्हें चिरकाल कल्पना होगा। मैं उनका आदर्श किंतु तनिक न घबराएंगे, निज चरित्र बल से समाज में पद वशिष्ठ पाएंगे, सिंहासन ही नहीं स्वर्ग भी उन्हें नित होगा, धर्म हेतु धन धाम लुटा देना जिनका व्रत होगा। श्रम से नहीं विमुख होगा, जो दुख से नहीं डरेंगे, सुख का लिए पाप से जो नर कभी न संधि करेंगे। कर्म धर्म होगा धरती पर, बलि से नहीं मुकरना, जीना जिस अप्रति तेज से उसी शान से मरना। मुझको छोड़ना मुझे सारा किसी और संबल का, बड़ा भरोसा था लेकिन इस कवच और कुंडल का, पर उनसे भी आज दूर संबंध किए लेता हूँ। देवराज लीजिए, खुशी से माँ दान देता हूँ, ये लीजिए कर्ण का जीवन और जीत कुरुपति की, कनक रचित ने श्रेणी अनुपम निज सुत की उन्नति की, हेतु पांडव के भय का परिणाम महाभारत का, अंतिम मूल्य किसी दानी जीवन को दारुण व्रत का, जीवन देकर जय खरीदना जग में यही चलन है, विजय दान करता न प्राण को रखकर कोई जन है, मगर प्राण रखकर अपना आज पालता हूँ मैं, पूर्णाहुति के लिए विजय का हवन डालता हूँ मैं। देवराज जीवन में आगे और कीर्ति क्या लूंगा, इससे बढ़कर दान अनुपम भला किसे क्या दूंगा। अब जाकर कहिए कि पुत्र मैं प्रथा नहीं आया हूँ, अर्जुन तेरे लिए कर्ण से विजय मांग लाया हूँ। एक विनय है और आप लौट जब अमर भुवन को दे दें यह सूचना, सत्य के हित में चतुरानन को उद्वेलित, जिसके निर्मित पृथ्वी तल का जन जन है, कुरुक्षेत्र में अभी शुरू भी हुआ नहीं वह रण है, जो वीरों ने किंतु लिया कर आपसे निपटाकर हुआ जय राधे, और अर्जुन इस रण में हारा यह कह उठा कृपान कर्ण ने त्वचा छील, क्षण भर में कवच और कुंडल उतार धर दिया इंद्र के कर में, चकित बीता जय चाह उठे कुंजों में विहार, बेचारे दिशा सन्न रह गई, देख ये दृश्य भीति के मारे, सह न सके आघात सूर्य, छिप गए सरकना घन के घन में, साधु साधु की गिरा मंद मुंजी गंभीर गगन में, अपना कृत्य विचार कर्ण का कर्तव्य दिख निराला, देवराज का मुखमंडल पड़ गया ग्लानि से काला, केवलिन कवच को लिए किसी चिंता में मग्न हुए से, ज्यों की त्यों रह गए इंद्र जड़ता में ठगे हुए से, पाप हाथ से निकल मनुष्य के सिर पर जब छाता है, तब सत्य ही प्रदाह प्राण का सहा नहीं जाता है। अहंकार वश इंद्र सरल नहीं को छलने आए थे, नहीं त्याग के माँ तेरे सम्मुख जलने आए थे, किंतु विषिक जो लगा कर्ण की बलि का आन हृदय में, बहुकाल तक इंद्र मौन
रह गई। मग्न विस्मय में झुका शीश, आखिर वे बोले, अब क्या बात कहूँ मैं, करके ऐसा पाप, मुख भी कैसे किंतु रहूँ मैं। पुत्र सत्य तूने पहचाना, मैं ही सुरपति हूँ, पर सत्व को भूल निवेदित करता तुझे प्राणित हूँ। देख लिया जो कुछ देखा था, कभी न अब तक ऊपर, आज तुला कर भी नीचे है, नहीं स्वर्ग है ऊपर। क्या करूं प्रबोध, जीव कांपती प्रण हिलाते हैं, मांगू क्षमा दान, ऐसे तो शब्द नहीं मिलते हैं। दे पावन प्रज्वलन कर्ण, दूसरी न मेरी गति है, पहले बीती भ्रमित और भी फंसी भंवर में मती है। नहीं जाना था कि सदा सपान वो श्रद्धा इतना सहकार होगा, दान कवच कुंडल का ऐसा हृदय विस्तार होगा। मैंने मन को पाप मुझी पर कर धूम गिरेगा, वज्र भेद कर तुझे तुरंत मुझ पर ही आन गिरेगा। तेरे मार तेज के आगे मिलन हुआ जाता हूँ, कर्ण सत्य ही आज स्वयं को बड़ा शुद्ध पाता हूँ। आँख खली थी कभी नहीं तुझको, यह लघुता मेरी दानी कहीं दिव्या है मुझ में, आज छा भी तेरी